हेलो गाइस, मेरा नाम है आरुष और आप देख रहे हैं टीटीबी टेक्नोलॉजीज, जहाँ पे हम लोग मशीन एंड बिजनेस रिलेटेड वीडियोस बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग का टॉपिक है स्काईकट विनाइल कटिंग प्लॉटर मशीन। हम लोग का बहुत सारा क्लाइंट्स है जो हम लोग को बोलते हैं कि सर विनाइल कटिंग प्लॉटर मशीन के ऊपर आप वीडियोस बनाइए, तो कैसे उसको यूज करता है। तो आज हम लोग इस वीडियो को थोड़ा सा पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है। सबसे पहले हम लोग इसको दिखाएंगे स्काईकट प्लॉटर का जो मशीन है उसको अनबॉक्सिंग करना। उसके बाद हम लोग दिखाएंगे कि इसका अंदर में जो नोजल रहता है उसके अंदर आप ब्लेड्स को कैसे अलाइन कर सकते हो, पेपर रोल्स को कैसे घुसाते हैं, उसका सॉफ्टवेयर में कैसे हम लोग सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करते हैं, सॉफ्टवेयर के अंदर कटिंग कैसे होता है, क्या स्पीड एंड फोर्स रहने वाला है, विनाइल्स कितने वैरायटी का होता है। बहुत जन पूछते हैं कि कार बाइक स्टिकर्स के लिए जो विनाइल्स है वो किस टाइप का होता है। बहुत जन पूछते हैं जो टी शर्ट प्रिंटिंग के लिए जो विनाइल्स आता है उसको कैसे यूज किया जाता है। तो आप हम लोग के वीडियो पे बने रहिए और चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज कर देना एंड वीडियो को लास्ट तक देखिए, सो दैट आपको सारा इन्फॉर्मेशन मिलता रहे। हम लोग एक वीडियो सोच रहे हैं कि नहीं बना के 2-3 वीडियोस में इसको कन्वर्ट करते हैं, सो दैट कस्टमर्स के लिए भी या फिर हम लोग के जो व्यूअर्स हैं उन लोग के लिए भी बहुत इजी होगा हम लोग का मशीन्स का अंडरस्टैंडिंग लेना। थैंक यू सो वेरी मच। तो जब भी आप मशीन लेंगे तो ध्यान से रखिएगा कि मशीन में इस टाइप का ये पैकेजिंग होता है। तो सबसे पहले हम लोग कटर ले लिए हैं, इस कटर से इसको हम लोग पूरा काट देंगे। इस तरह से आपका स्काईकट का जो कटर है वो आपको मिलेगा। हम लोग के आप देख सकते हैं यहाँ पे C24 पेपर कटिंग मशीन के नाम से आता है। विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम पे ये एक्सेसिबल है, मैक के साथ मैकबुक के साथ एक्सेसिबल है। ये आप USB से, डोंगल से, सब चीज़ से कर सकते हो। बहुत ही हैवी ड्यूटी मशीन होने वाला है। हम लोग हटा देते हैं। अभी मशीन का जो पार्ट है वो कुछ इस तरीके से आपको दिखेगा। तो यहाँ पे कुछ नट्स है वो आपको खोलना पड़ेगा पहले स्टेपल का। हम लोग इस मशीन को थोड़ा सा उल्टा खोल दिया है, तो इस टाइप का ये मशीन आपको दिख जाएगा। तो जैसे कि हम लोग इसको अनबॉक्सिंग कर लिए, बॉक्स से निकाल दिए, तो आप देख सकते हैं इस टाइप से आपका स्काईकट प्लॉटर का पूरा आता है। सबसे पहले आपको इस टाइप का एक मैट मिल जाएगा। इस मैट का यूजेस क्या है वो हम लोग आपको वीडियो पे दिखाएंगे, ठीक है। उसके बाद ये हम लोग का प्लॉटर आ गया है। सबसे पहले इस टाइप का स्पॉन्ज रहेगा जो कि हम लोग को हटा देना है। देन इसके बाद में इस टाइप का इसका प्लास्टिक रहेगा, बहुत अच्छा से पैकिंग किया हुआ रहता है। अगर आप कहीं पे भी बैठे हो, लाइक दिल्ली, कलकत्ता, नोएडा, कहीं पे भी बैठे हो, तब हम लोग से स्काईकट प्लॉटर जो है ऑर्डर कर सकते हैं। हम लोग इसको कुरियर के सर्विस के थ्रू से हम लोग आपके पास भेज देंगे एंड ब्रेकेज का कोई भी टेंशन नहीं है। तो आप देख सक रहे हो ये 24 इंच का स्काईकट प्लॉटर है, जो इसका ब्रांडिंग आपको यहाँ पे भी दिख जाएगा, स्काईकट लिखा हुआ, ठीक है। और एक ब्रांडिंग आपको यहाँ पे भी दिख जाएगा ऊपर में। फ्रेंड्स, बहुत सारे जो सेलर्स है वो स्काईकट का मॉडल तो सेम रहता है, लेकिन उनका नाम नहीं रहता है। कभी भी वो सब मशीन आप यूज़ मत कीजिएगा, क्योंकि वो सब हो सकता है कि डुप्लीकेट हो या फिर पता नहीं आपको क्या दे रहा हो। लेकिन ये हम लोग का ओरिजिनल स्काईकट का C24 प्लॉटर है। इसके अंदर आपको 48 इंचेस का भी प्लॉटर मिल जाएगा। इसके अंदर इसका आपको डुअल जो हेड रहता है इसका नोजल, उसका भी मिल जाएगा, जो कि एक कटिंग करता है और एक क्रीजिंग करता है। मैं सब कुछ बताते रहूँगा धीरे धीरे। उसके बाद में हम लोग देख लेते हैं ये बॉक्स इसके साथ आया है। ये बॉक्स के अंदर क्या आया है मैं बोलूँगा, तो कैमरा को सामने लेके आए ताकि आपको एक एक चीज़ का डिटेल्स मिल जाए। सबसे पहले इस टाइप का आपको एक पावर का केबल मिल जाएगा। उसके बाद में स्काईकट का ये वारंटी कार्ड मिल जाएगा आपको। उसके बाद में स्काईकट का ये सॉफ्टवेयर जो कि ड्राइवर सॉफ्टवेयर है। उसके बाद में इसका जो USB का केबल है वो मिल जाएगा, कटिंग केबल्स। एंड देन इसके साथ आपको एक एडाप्टर मिल जाएगा। ये एडाप्टर इसके साथ जॉइंट होके फिर इसके साथ लगेगा। मैं सारा आपको दिखाते रहूँगा, आप वीडियो पे बने रहिए। सबसे जो मेन इंपॉर्टेंट पार्ट है वो ये है, इसके अंदर क्या क्या आता है वो मैं आपको एक बार आराम से दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले
ये आपका नोजल है जिसके अंदर से ये कटिंग करता है बेसिकली, ठीक है। ये आपका नोजल है, ये आपका ऑलमोस्ट इसके अंदर रिफिल्स दिया गया है। इसको फ्रेंड्स एक्चुअली विनाइल कटिंग प्लॉटर भी बोला जाता है। प्लॉटर का मीन्स क्या होता है, जो आर्किटेक्चरल डिजाइंस है जो कि बड़ा बड़ा वाइट पेपर्स में डिजाइन करते हैं, तो उसमें इस टाइप का अगर आप प्लॉटर को जैसे रिफिल को आप डाल दोगे तो वो ड्राइंग कर सकता है, मतलब जो बिल्डिंग का डायग्राम्स वगैरह होता है ना, इसके लिए इसको प्लॉटर बोला जाता है। प्लॉटर मीन्स जो बड़ा साइज का प्रिंटिंग का 2D डायग्राम्स वगैरह बना सकता है, उसको प्लॉटर बोलते हैं। तो ये विनाइल कटिंग प्लस प्लॉटर है। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि नोजल क्या होता है। तो ये आपका जो नोजल है कुछ इस टाइप का बॉक्स के अंदर आपको मिल जाएगा। इसका मैं ढक्कन लगा देता हूँ। तो ये आपका नोजल है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, बहुत कस्टमर्स को ये आइडिया नहीं रहता है कि नोजल कैसे लगाता है, तो मैं इस वीडियो में आपको फुल आइडिया दे देता हूँ। उसके बाद में इस टाइप का आपको एक बॉक्स मिल जाएगा जिसके अंदर आपको 3 ब्लेड्स मिल जाएंगे, ठीक है। अब देख पा रहे हो, दिस इज नंबर 1 ब्लेड, दिस इज नंबर 2 ब्लेड एंड दिस इज नंबर 3 ब्लेड। तो तीनों ब्लेड जो है इसके ऊपर में रेड वाला जो पार्ट है, इसको अगर आप खोल दोगे तो सारा ब्लेड का आपको डिजाइन दिखने को मिल जाएगा। ये एंगुलर ब्लेड्स बोलते हैं, ठीक है। अलग अलग एंगल्स का ब्लेड होता है। इसके बारे में अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए कि ब्लेड्स कितना कितना एंगल्स का होता है, इसका कैसे यूज़ होता है, तो भी आप हम लोग को कमेंट्स कर सकते हैं, तो हम लोग आपको एक वीडियो बना के दिखा देंगे। तो सबसे पहले मैं एक ब्लेड का ऊपर वाला पार्ट को खोल लेता हूँ, ठीक है। मैं बोलूँगा वीडियो को थोड़ा सा सामने लेके आए कैमरा को, तो मैं दिखाऊंगा। फ्रेंड्स एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिए, हाँ, ये जो नोजल है इसमें 3 पार्ट हैं। एक तो ये गोल्डन वाला पार्ट है जो घूमता है, ऊपर नीचे जाता है। ऊपर में ये सिल्वर वाला पार्ट भी है जो कि टाइट और ढीला होता है, ठीक है। तो सबसे पहले ये वाला जो पार्ट है सिल्वर वाले का पीछे का नॉब, इसको आपको प्रेस करना है। और इस प्रेस करने से क्या होता है ना, ऊपर वाला जिसका मुंह है वो इस टाइप से खुल जाएगा ऐसे, ठीक है। तो जैसे आप प्रेस करोगे तो इसको आप अंदर डाल सकते हो। तो जैसे कि ये आपका ब्लेड आप देख रहे हो, ये थोड़ा सा बाहर निकला हुआ है, ठीक है। तो मेक श्योर ब्लेड को आपको क्या करना है, आपको ये सिल्वर वाला जो पार्ट है ना, नीचे वाला ऊपर वाला, इसको आपको घुमाना है। इसको आप जैसे ही घुमाओगे तो आप देखोगे कि ब्लेड जो है ये ऊपर की तरफ मूव हो रहा है, ठीक है, ऐसे। तो ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, जो ब्लेड है इसका जो हाइट है आपको जस्ट उंगली से फील होना चाहिए, इतना तक कि आपको इसको बाहर रखना है, ठीक है। बहुत जन क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा बाहर निकाल देते हैं, जैसे इतना तक निकाल देते हैं, बहुत जन इतना तक निकाल देते हैं। तो वैसे आपको कभी भी नहीं करना है, इसको एकदम हल्का, जस्ट व्हेनेवर यू टच योर फिंगर लीड, तो ये फील होना चाहिए कि ब्लेड है। क्योंकि ये जब कटिंग करेगा ना तो ये ऑटोमेटिकली प्रेशराइज होकर ये नीचे निकल के आएगा ऐसे। तो आपको ब्लेड जो है वो इतना पोजीशन तक रखना है। रखने के बाद ये जो गोल्डन वाला पार्ट है इसको लॉक कर देना है। तो जैसे आप लॉक कर दोगे ये इसी अलाइनमेंट पे फिक्स हो गया है, ठीक है। तो फ्रेंड्स कभी आपको अगर इस ब्लेड को आगे पीछे करना है तो सेम फार्मूला है, ये गोल्डन वाला पार्ट को थोड़ा सा लूज कर लीजिए एंड सिल्वर वाला पार्ट को थोड़ा सा नीचे कीजिए, तो ब्लेड नीचे जाएगा। और इसको बैक साइड करेंगे तो ये ऊपर जाएगा। तो हम लोग अभी ब्लेड को इस टाइप से फिक्स कर लिए हैं और ये गोल्डन वाला जो पार्ट है इसको हम लोग लॉक कर लिए। तो आपका जो नोजल है दिस इज रेडी नाउ, ठीक है। तो फ्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हैं, ये हम लोग का पुराना वाला स्काईकट का प्लॉटर है जो हम लोग लास्ट ऑलमोस्ट 6 ईयर्स से यूज़ कर रहे हैं। इसके ऊपर हम लोग स्टिकर्स भी लगाए थे, द थिंग बॉक्स करके, सब हट गया एक्चुअली। स्काईकट का लोगो था वो भी हट गया है। तो ये हम लोग का ब्रांड न्यू मशीन है, ठीक है, जो कि कस्टमर का है। इसमें टाई लगा हुआ है तो हम लोग इसको खोल नहीं रहे हैं, क्या है फिर आगे कस्टमर्स को हम लोग सेल करने में इशू हो जाता है, हम लोग फिर यूज़ करके नहीं देते हैं। इसलिए आज जो डेमो है वो हम लोग अपने पुराना वाला मशीन पे ही दिखाएंगे। एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा फ्रेंड्स कि ये जो प्लॉटर है इसके साथ ये स्टैंड इंक्लूडिंग नहीं है, ठीक है। ये स्टैंड आपको एक्स्ट्रा परचेस करना पड़ता है। बट मेरा सजेशन यही है कि आप स्टैंड से अच्छा है कोई स्टडी टेबल पे इसको रख लीजिए, ताकि क्या ना स्टैंड पे कभी कभार ऐसा ऑप्शन होता है कि ज़्यादा माइनर कटिंग होने से थोड़ा सा करके शेक होता है, लेकिन अगर आप इसको टेबल पे रखेंगे तो शेक होने का कोई चांसेस नहीं है। हम लोग के पास और भी जैसे स्टॉक्स है, आप देख सकते हैं। जस्ट मैंने 2 पीस सामने लेके रख दिया वीडियो करने के लिए, बाकी मेरे गोडाउन पे रेडी स्टॉक में हमेशा आपको 50 पीसेस रेडी स्टॉक कभी भी मिल जाएगा। ये आपको टी शर्ट्स का एक डिजाइन है जो कि मैंने बहुत पहले हम लोग का एक बना हुआ था, तो आप देख सकते हैं ये सारा टी शर्ट का विनाइल्स है जो कि आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, जिसमें ग्लिटर, ये सारा HTV विनाइल्स है। विनाइल्स एक्चुअली 2 वैरायटी का होता है, मैं आपको सारा दिखाऊंगा कि विनाइल्स क्या क्या होता है। ये पफ विनाइल्स है हम लोगों का,
पफ में क्या होता है ना, थोड़ा सा वो उभरा हुआ रहता है, मतलब जैसे आप टी शर्ट पे प्रिंट करेंगे, करने के बाद वो थोड़ा सा उठा हुआ रहेगा। ये जैसे अलग अलग, ये हम लोग का DTF प्रिंटिंग है। इसका फ्रंट भी देखेंगे तो भी हम लोग गोल्डन से प्रिंटिंग की है। ये हम लोग का टी शर्ट है। मैं सारा आपको आइडियाज़ देते रहूँगा। उसके बाद में आप यहाँ पे विनाइल्स का हम लोग का स्टॉक देख सकते हैं, और भी बहुत कलर्स है फ्रेंड्स। हम लोग के पास ऑलमोस्ट 35 कलर्स हैं, लेकिन यहाँ पे जगह नहीं है, तो मैं थोड़ा सा विनाइल्स को यहाँ पे रख के आपको जैसे एक डेमो देने वाला हूँ। तो आइए सबसे पहले हम लोग आपको देखते हैं कि ये जो मशीन है इसका एसेसरीज क्या है, इसको कैसे स्टार्ट करना है। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं मशीन का जो राइट वाला साइड रहेगा, उस साइड के सामने अब देखिए इसमें 3 पोर्ट्स दिया गया है, ठीक है। एक है आपका USB का पोर्ट, दूसरा है आपका ये वाला पोर्ट, और तीसरा आपका पावर वाला पोर्ट, ठीक है। एंड तीनों पोर्ट के ऊपर आपको जो है वायर्स मिल जाएगा। जो ये वाला पोर्ट है, जो डेटा केबल वाला पोर्ट बोलते हैं हम लोग इसको, इस टाइप का ये पोर्ट रहता है, आपको यहाँ पे लगाना है, एंड ये आपका कंप्यूटर के साथ अटैच्ड हो जाएगा, ठीक है। ये आपका मेन पावर सप्लाई का पोर्ट है, जो एक पोर्ट आपका प्लग में लगेगा और एक पोर्ट आपका यहाँ पे लग जाएगा। तीसरा जो है ये आपका USB का स्लॉट है, USB-C टाइप का स्लॉट है। तो USB का C टाइप के स्लॉट के अंदर आप पेन ड्राइव लगा के भी डायरेक्टली काम कर सकते हो, उसमें भी आपको काम हो जाएगा। तो आइए हम लोग इसको बाकी का दिखाते हैं। तो जैसे कि हम लोग लास्ट टाइम देखे थे कि ये जो नोजल है, ये नोजल के अंदर ब्लेड हम लोग अटैच कर चुके हैं, ठीक है, जिसका पॉइंट इतना है। अगर आप चाहते कि थोड़ा सा बाहर निकालना, तो आप हल्का से इसको प्रेस करके बाहर निकाल सकते हैं, एंड देन गोल्डन वाला को आपको लॉक कर देना है, ठीक है। उसके बाद आइए मशीन का नोजल पे चलते हैं हम लोग। ये जो है मशीन का मेन पार्ट होता है, और यहाँ पे एक जो छोटा वाला आपको गोल दिख रहा है, ये इसका नोजल होता है, ठीक है। आप इसको ऐसे एंटी क्लॉकवाइज उल्टा करके घुमाएंगे तो ढीला होते जाएगा। आपको कुछ नहीं करना, यहाँ पे आपको इसका घाट दिख रहा है, तो इसको छोड़ दीजिए इससे, तो ये ऑटोमेटिकली लग जाएगा। तो इसको फिर ऐसे करके टाइट कर देना है आपको, ठीक है। तो ये वाला जो पार्ट है ये एक्चुअली मूव होता है, ठीक है। तो इसमें हम लोग ये जो नोजल है इसको थोड़ा सा टाइट करके कनेक्ट कर दिए। इसको आप अगर घुमाएंगे तो एंटी क्लॉकवाइज से टाइट हो जाएगा। टाइट होने के साथ साथ ये फिर जो प्लॉटर है ना, वो कैसे काम करेगा, ऐसे करके दब दब के काम करता है ये, ठीक है। इसका ऊपर वाला जो पार्ट है ये आपका LED सेक्शन वाला पार्ट है, इस टाइप से आप देख सकते हो। ये इसका मदरबोर्ड है। यही मशीन के अंदर आप अगर लेज़र का एनग्रेविंग करना चाहते हैं तो यहाँ पे एक ऑप्शनल लगता है, ये वाला खुल जाएगा, ठीक है। वो हम लोग अलग एक वीडियो में दिखाएंगे। तो ये वाला यहाँ पे स्ट्रिप लाइट्स दिया हुआ है, तो मल्टी कलर LED का काम करता है, ठीक है। तो मशीन हम लोग का फुल सेट हो चुका है। दूसरा और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ फ्रेंड्स, जो कि बहुत जन मिस्टेक करता है, ये जो होता है ना, इसको मशीन का रोलर्स बोला जाता है, ठीक है। ये जो होता है 1 2 3 एंड 4, वो मशीन्स का रोलर्स है। एंड इसको जो है इसको पिंच रोलर्स बोला जाता है, ठीक है। एंड इसको आप जैसे ही इसको अनलॉक करेंगे, जैसे ऊपर की तरफ उठाएंगे इसको, तो ये जो रोलर्स है ये मूव करने के लिए रेडी, मतलब इसको जब भी आप नीचे करेंगे तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो है ये इसका रॉड लगा हुआ है, एंड इसी के साथ आपका 4 पिंच रोलर लगा हुआ है, ठीक है। तो अभी इसको अप कर दोगे तो ये लॉक हो गया है, ठीक है। ये हिलेगा नहीं फिर। और अगर आपको इसको हिलाना है या फिर मूव करना है तो इसको पीछे करना है, इसको इसलिए ऊपर रहता है, इसको नीचे कर देंगे तो ये मूव करना स्टार्ट कर देगा। अभी मूव करने के लिए आप हमेशा देखिए, ये जो एक लोहा का डंडा लगा हुआ है, इसके ऊपर ये जैसे आपका प्लेन पार्ट है, ठीक है। और यहाँ पे आपको थोड़ा सा रफ पार्ट भी दिखेगा, ये वाला रफ पार्ट। तो आपका जो रोलर है हमेशा ये रफ पार्ट के ऊपर होना चाहिए, ठीक है। जैसे ये हम लोग के पास और एक रफ पार्ट है, तो सेकंड रोलर हम लोग कैसे लगा दिए, थर्ड रोलर हम लोग कैसे लगाए, फोर्थ रोलर हम लोग कैसे लगा दिए। ये रोलर जो है आपका विनाइल का साइज अगर छोटा है बड़ा है तो अकॉर्डिंगली आप इसको एडजस्ट कर सकते हो, ठीक है। तो ये लगाने के बाद आपको इसको ऊपर कर देना है, तो ये जो पार्ट है नीचे झुक जाएगा, मतलब आपका जो मशीन है वो रेडी हो गया है। अभी हिलेगा नहीं कभी भी, ठीक है। अभी मशीन को ऑन करने के लिए हम लोग इसको टच स्क्रीन का हम लोग थोड़ा सा जायज़ा ले लेते हैं। तो जैसे इसका हम लोग वो प्रेस करेंगे, यहाँ पे स्मार्ट प्लॉटर आपको दिखाएगा। तो मशीन का पार्ट देख लीजिए, मशीन पे पूरा बहुत हाई फ्रेमिंग का LED लगा हुआ है, ठीक है। तो ये आपका एक टच स्क्रीन डिस्प्ले आपको मिल जाएगा, ठीक है, जिसके अंदर सबसे पहले आपको एक सेट का ऑप्शन मिलेगा। सेट में आपको मिल जाएगा कैमरा का, जो कि काउंटर कटिंग के लिए है, मैं एक एक करके सारा बताऊंगा आपको। वाईफाई का एक ऑप्शन मिल जाएगा, जो कि हम लोग का थीम बॉक्स का वाईफाई से हम लोग इसको कनेक्ट कर चुके हैं, पासवर्ड एंड IP एड्रेस देखें।
ये आप खुद भी कर सकते हो। एडवांस मोड में आपको अलग अलग ऑप्शंस मिल जाएगा। उसके बाद में आपको जनरल सेटिंग्स एंड सिंक इन्फॉर्मेशन है। उसके बाद में आपको रिकट का ऑप्शन मिल जाएगा। रिकट करते ही आपने जो पहले कट किया था वो फिर से आ जाएगा। यूएसबी का मतलब ये है कि आपने अगर कोई डिज़ाइन बना के इसके अंदर यूएसबी में डाल दिया है तो आप यहाँ से उस फाइल को टेस्ट मतलब ओपन करके रन कर सकते हैं, ठीक है। स्टॉप का मतलब है अगर आप कोई काम कर रहे हैं, ठीक है, उसको क्लोज कर देना है इन द मीन टाइम, तो आप इसको स्टॉप या पॉज का ऑप्शन भी दबा सकते हैं। फिर स्पीड एंड फोर्स इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ये आपको हमेशा काम पे आते रहेगा। स्पीड जो है वो आपका मटेरियल टू मटेरियल के ऊपर डिपेंड करेगा। अगर बहुत ज़्यादा माइनर आपका डिज़ाइंस है तो आपका स्पीड बहुत कम रखना पड़ेगा और फोर्स को अकॉर्डिंगली आपको रखना पड़ेगा कि वो कटिंग हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है। तो ये हम लोग करते करते आपको सीखेंगे फ्रेंड्स। और एक चीज़ है, स्पीड एंड फोर्स हमेशा सेम नहीं रहता है, ठीक है। जैसे जैसे आपका जो ब्लेड है वो यूज़ होते जाएगा, अकॉर्डिंगली उसका जो स्पीड करने का कैपेसिटी है, फिर उसका फोर्स है। सपोज कीजिए अभी हम लोग 38 में दे रहे हैं तो आपका ब्लेड बहुत ज़्यादा यूज़ हो चुका है, वो ब्लंट हो चुका है, तो उस जगह पे आपको हो सकता है ये ऐसे करके इसको 60 भी करना पड़े या फिर 50 भी करना पड़े। जैसे टच स्क्रीन के हिसाब से ये पूरा का पूरा एडजस्ट हो जाता है, ठीक है। एंड तीसरा है आपका ये टेस्ट। टेस्ट करने से क्या होता है, ये ऑटोमेटिकली मशीन थोड़ा सा मूव करेगा और टेस्ट करना स्टार्ट कर देगा। देखिए अभी मैं फिर से टेस्ट करके कर रहा हूँ, इसके अंदर कुछ भी विनाइल नहीं है, तो ये ऑटोमेटिकली एक स्क्वायर टाइप का बॉक्स बना के आपको दिखा रहा है। तो आप अगर कोई विनाइल डाल रहे हो, फुल कटिंग करने से पहले आप थोड़ा सा एरिया को कट करके टेस्ट करके देख लीजिए वो कटिंग कर रहा है नहीं कर रहा है। अगर आपका विनाइल कटिंग हो रहा है, हाफ कट हो रहा है, तो इसका मतलब आपका पावर एंड आपका स्पीड जो है वो फाइनल है, ठीक है। इसके बाद हम लोग आपको वीडियो में दिखाएंगे कि कैसे सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल किया जाता है एंड कैसे इसमें कमांड किया जाता है।